हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पॉलीमैक का इम्पैक्ट रेंज। जैसा कि आप देख सकते हैं 2 बैटरी के साथ आएगा। ये 21 वोल्ट की इसकी बैटरी होगी। बहुत पावरफुल बैटरी है। नॉर्मल चार्ज पे 45 मिनट्स के आसपास चलती है। ब्रशलेस मोटर के साथ है, इसलिए बैटरी लाइफ भी अच्छी है। और सभी मैकेनिक भाइयों के साथ साथ हर इंसान के लिए बहुत यूज़फुल मशीन है। इमरजेंसी केसेस में टायर चेंज करने के काम आती है। ऑर्डर करने के लिए आप DM कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, और स्क्रीन पे स्टोर की डिटेल है, आके विजिट कर भी आप इसको ले सकते हैं।